हाय दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ओम डीजे ब्लॉग में फिर एक नया वीडियो लेके आए हैं। दोस्तों देख सकते हो, ये बी एक्वास्टिक ब्रांडिंग का ये टोटल सेटअप है। उसका साउंड टेस्टिंग भी दिखाऊंगा आपको। ये है विश्वकर्मा कैबिनेट का तरफ से आया है। ये बी एक्वास्टिक कंपनी का है। ये क्रिएटिव रायपुर एक्सपो का है। मैं साउंड टेस्ट भी सुनाऊंगा दोस्तों, इस ब्रांड का कैसा लगेगा आपको साउंड टेस्टिंग देखिएगा, फिर कमेंट कीजिएगा। अभी देख सकते हो सब एक ही ब्रांड का सब मशीन लगा है इसमें। मैं साउंड टेस्टिंग का वीडियो भी दिखाऊंगा आपको, लास्ट तक देखिए दोस्तों। चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। ये देख सकते हो बी एक्वास्टिक का ब्रांडिंग का ये टोटल मॉसफेट लगा है इसमें। ये रायपुर विश्वकर्मा कैबिनेट की तरफ से आया है ये। और दिखा रहा हूँ दोस्तों आपको इसका साइड में कैसा है ये मशीन। टोटल दिखाऊंगा आपको उसका, देख सकते हो प्राइस के साथ है। उसका बेस का लाइनर का उसका भी दिखाऊंगा आपको। ये देख सकते हो मशीन कितना शानदार बनाया है, उसका लुक। ठीक है दोस्तों, फिर आगे चलते हैं, फिर दिखाता हूँ मैं आपको साउंड टेस्टिंग सुनाता हूँ। ये कॉपीराइट हो जाएगा दोस्तों, इसलिए मैं म्यूट कर दिया हूँ ओरिजिनल वॉल्यूम को। फिर आगे सुनने को मिलेगा आपको उसका लाइव का डेमो का साउंड, देखते रहिए। ठीक है दोस्तों, फिर चलो फिर आगे बढ़ते हैं। आगे अभी सुनाई देगा आपको लाइव उसका साउंड। ठीक है।